हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है FK मेडिसिन नॉलेज। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है ग्रिलिंटस। ये सिरप वेट कफ और ड्राई कफ दोनों में यूज़ की जाने वाली कफ सिरप है। अभी आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। ग्रिलिंटस सिरप में 4 फार्मूले होते हैं जिसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन, क्लोरोफेनेरामाइन, अमोनियम क्लोराइड और गोएफेंसिन। जिसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन होता है 5 mg पर 5 ml, क्लोरोफेनेरामाइन होता है 2.5 mg पर 5 ml, अमोनियम क्लोराइड होता है 60 mg पर 5 ml, गोएफेंसिन होता है 50 mg पर 5 ml। ये सिरप एक OTC प्रोडक्ट होता है। ये बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन द्वारा भी मेडिकल स्टोर से खरीदा जा सकता है। ये काफी अच्छा सिरप होता है। ये वेट कफ और ड्राई कफ दोनों में ही काफी अच्छा काम करता है। ये फ्रेनको इंडियन फार्मास्यूटिक्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है और इसका यूज कॉमन कोल्ड, एलर्जी, ब्रोंकाइटिस, गले में दर्द, नाक से पानी आना, रनिंग नोज, वाटरी आईज में भी किया जाता है। ये काफी अच्छा सिरप होता है जो किसी भी प्रकार के कफ में काम करता है। अब हम बात करेंगे इसके डोसेज के बारे में, जिसमें हम इसको दिन में 1 बार, दिन में 2 बार या दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। इसे OD, BD या TDS भी दिया जा सकता है। ग्रिलिंटस सिरप का यूज छोटे बच्चों में नहीं किया जाता। ये सिरप का इस्तेमाल 5 साल से ऊपर के बच्चों में किया जाता है, पर इसका यूज करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें जिससे बच्चों में कोई प्रॉब्लम ना आए इस सिरप से। अब हम बात करेंगे ग्रिलिंटस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। इस सिरप से साइड इफेक्ट लो ब्लड प्रेशर होना, चेस्ट टाइटनेस, डायरिया, वॉमिटिंग, नोजिया, ये साइड इफेक्ट में आते हैं। इसके अलावा ईचिंग होना यानी खुजली चलना ये भी हो सकता है। अब हम बात करेंगे ग्रिलिंटस सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में। ग्रिलिंटस सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन में लंग्स डिसीज, किसी को फेफड़ों से जुड़ी हुई कोई बीमारी हो, एपिलेप्सी, मिर्गी के झटके, मिर्गी के दौरे आना, हार्ट प्रॉब्लम यानी किसी को दिल से जुड़ी हुई कोई बीमारी हो, ग्लूकोमा, आंखों से जुड़ी हुई कोई बीमारी हो, या यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, पेशाब नली से जुड़ी हुई कोई बीमारी हो, ऐसे मरीजों के लिए ये दवा अपने डॉक्टर की सलाह द्वारा ही लेना चाहिए। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।